I'm right now in the Sector 11 area of Vrindavan Yojana in Lucknow, where an unfortunate accident happened last night at around 11 p.m. in which 2 laborers have been killed and 12 of them are admitted in the hospital. Now, I would like to show you there that this was the part of the building, this was the part of the wall that has collapsed, and then there you can see there are 2 shanties, and the part where there is no shanty, that part has been collapsed, and in which 2 laborers died and 12 of them have been injured in the hospital. Now this happened at around 11 p.m. Here the construction of an multi-storied parking has been going on. Some laborers were working in the Antriksh apartment, some were from outside, and they all lived here collectively. This is what happened, and they were inside the shanties when this part of the wall collapsed. Now this is a multi-storied this is a 14-storied building, as you can see, and the multi-level parking was being constructed. Whether the construction here was legal or is legal or illegal, that is a matter of investigation that will be found out later on. But as of now, unfortunately, 2 people have died and 12 are in hospital. आइए अब हम लोग बात करते हैं राजेश से, जिन्होंने ये हादसा, जो चश्मदीद है इस हादसे के, जिन्होंने खुद से देखा कि ये क्या हुआ उस रात, कल रात को क्या हुआ, कैसे हुआ और कैसे ये दीवार धंस गई। राजेश जी, तो आप उस समय कहाँ थे, किस वक्त थे? ड्यूटी बैठे थे वहाँ हाल में। 8 बजे हमारी ड्यूटी में आए तो यहाँ एक पक्का गिरा, तो हम एकदम चौके, हमने कहा, जब गार्ड थे, दूसरे गार्ड थे, हमने कहा, हमने भैया उन लोगों को जाके मना कर दो, कह दो खाली करके अंदर यहाँ रहें, यहाँ करके कोई दिक्कत नहीं है। तो कहने गया तो कहते कि अरे जो होगा देखा अल्लाह जाने, जहाँ सड़क पर लेटेंगे तो वहाँ भी मर जाएंगे। अरे हमने कहा ठीक है, जो मतलब कह दिया तुमने। 11:30 बजे हम जा रहे सीटी मारने, तब तक एकदम भरभरा के एकदम आवाज़ आई चद्दरों की कुत्ते। हम कहें क्या हो गया, हम तो बिल्डिंग गिरी। तो हम देखे तो यहाँ सब पक्का पूरा बैठ गया। तो उसी में सब लाल में मच गया। तो लड़का उनका एक था, एक लड़का वो बाहर ही था, लाल बहू का, वही दौड़ दौड़ सब टार चढ़ दिए, लाइट वाइट लगा इधर। हमने जल्दी निकालो, टीन हटाओ, फिर और लोग इकट्ठे हुए, पुलिस आ गई। पुलिस तुरंत आ गई, पुलिस आई, सब ऐसा नहीं, सब आया, सब वर्क, सब लोग आए वर्क, ऐसे तुरंत होगा ऐसा नहीं है। सारे मजदूर यही काम करते थे? नहीं, कुछ बाहर से आए थे 3-4, तो वो यहीं बैठे खाना ना खा रहे थे। तो ये लाल बाबू थे, इन्हीं कमरा यहीं रहते थे लाल बाबू, उसी में बैठे थे अपना। पुलिस वगैरह सब टाइम से आ गई? सब ओके था, ऐसा नहीं, सब बाहर वो भी आई थी, फायर ब्रिगेड भी आई, सब, मतलब ऐसा नहीं कुछ नहीं, सब तुरंत उसी समय, ज़्यादा टाइम नहीं लगा, आ गए तुरंत, सब निकल गया। खाली JCB से मिट्टी हटवाई गई थी बस। ठीक है।